तो बच्चों, आप सबका स्वागत है अपने चैनल स्टडी स्टोर में। आज हम सब सीखेंगे बीमारियों का नाम, जो इस प्रकार है। पहला है कफ, COUGH। कफ, कफ मीन्स खांसी। कफ मीन्स खांसी। दूसरा है फीवर, FEVER। फीवर मीन्स बुखार। फीवर मीन्स बुखार। तीसरा है प्लेगू, PLAGUE। प्लेगू मीन्स प्लेग। चौथा है पैरालिसिस, PARALYSIS। पैरालिसिस मीन्स लकवा। पैरालिसिस मीन्स लकवा। पांचवा है लेप्रोसी, LEPROSY। लेप्रोसी मीन्स कोड। लेप्रोसी मीन्स कोड। छठा है रिंगवर्म, RINGWORM। रिंगवर्म मीन्स दाद। सातवां है मीसलेस, MEASLES। मीसलेस मीन्स खसरा। मीसलेस मीन्स खसरा। आठवां है स्टोन, STONE। स्टोन मीन्स पथरी। स्टोन मीन्स पथरी। नौवां है इंसेनिटी, ISANITY। इंसेनिटी मीन्स पागलपन। इंसेनिटी मीन्स पागलपन। 10वां है इसुमेनिया, INSUMANIA।